सुरेश जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। अजीब बेबसी का आलम है दिल के आंगन में, कि अजीब बेबसी का आलम है सुरेश जी इस दिल के आंगन में, तरस गए होठों से तेरे गुफ्तगू के लिए, तेरे गुफ्तगू के लिए। आई लव यू सुरेश जी, बहुत प्यार करते हैं हम आपसे। पता नहीं इतनी मोहब्बत कैसे हो गई है जी आपसे, जहां भी देखते हैं बस आप ही आप नजर आते हो। आई लव यू सुरेश जी, आई मिस यू बहुत सारा।